पार्ट 1 है गाइस। हम लोग जा रहे हैं। हम लोग और थोड़ा आगे जा रहे हैं गाइस। उस वीडियो में नहीं देख सकेंगे और आपको नेचर दिखा दिए। और आज हम लोग फिर से और जाने वाले, थोड़ी दूर और जाने वाले हैं गाइस। इस वीडियो को पूरा देखना। यहाँ का नेचर एकदम सेम है गाइस।
देखते कैसा व्यू है। बहुत अच्छा है गाइस, यहाँ का फीलिंग मैं बता नहीं सकता, क्योंकि मैं नहीं बता सकता गाइस, क्योंकि फीलिंग तो बताया नहीं जाता ना गाइस। तो मैं दिखाता हूँ आपको डायरेक्ट। आप लोग देख सकते हैं, ये है गाइस नेचर। कितना अच्छा व्यू। ये ड्रेन है, पानी इसमें से जाता है, तो वहाँ पर भर चुका है। नहीं गाइस, ये ऊंचा नीचा बहुत ही अच्छा है। बारिश के वजह से और भी अच्छा है गाइस नेचर। शायद आप लोगों को सुनाई दे रहा होगा गाइस चिड़िया का। गाइस यहाँ पर चिड़िया भी रहता है, साथ में शेर भी रहता है गाइस। गाइस हम लोग को कुछ इधर जाना पड़ेगा, आई डोंट नो क्या होगा इस साइड। व्यू बहुत अच्छा है। बहुत ही मजेदार जगह है गाइस। ऐसा लग रहा है जैसे स्वर्ग में आ चुके गाइस। चीज दिखाता हूँ। गाइस मैं ये रोड देख सकता हूँ, बहुत अच्छा है। मुझे अंदर जाना चाहिए, ना दूर जाएंगे। देख सकते हैं अंदर का व्यू भी बहुत अच्छा है। और उस साइड में
ऐसे ही है गाइस, पत्ता चढ़ चुका है, सूख चुका है, फिर भी अच्छा दिख रहा है। का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, फॉलो कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर दो गाइस। इस जगह में मुझे फिर से आना पड़ेगा क्योंकि मैं अंदर जाऊंगा, बट अभी नहीं, अभी बारिश गिरा है ताकि शादी हो सकता है। तो गाइस अभी हम जाने वाले हैं उस डैम पर जो कि इस साइड है, उस साइड है गाइस। हम लोग जाने वाले हैं, आप लोग पूरा वीडियो देखते रहना गाइस। तो हम लोग जा रहे हैं गाइस डैम पर।
बहुत ही बड़ा है गाइस, देख सकते हो आप लोग। ये पत्थर है गाइस पूरा डैम। देख सकते हैं सब लोग बहुत और गाइस बहुत ही मजेदार है। आज मैं अपने तरफ पर कितना डाउन आप लोग देख सकते हैं गाइस, बहुत ज़्यादा डाउन है। मैं नीचे नहीं जाऊंगा, नहीं तो पिछल के बार में उसके अंदर घुस जाऊंगा। तो मैं ये कोशिश करने भी नहीं जा रहा हूँ। और आप लोग वहाँ का नेचर देख सकते हैं गाइस, और वो रात, वाह, शाम का समय में बहुत अच्छा नेचर है, ब्यूटीफुल। तो गाइस अब हम लोग अब डैम की तरफ जा रहे हैं। तो गाइस ये है डैम जो कि बहुत ज़्यादा डीप है। बहुत ज़्यादा डीप है और इस साइड में एक करंट कोयर है। आई थिंक गाइस पत्थर है, ज़्यादा पत्थर है। मैं इसके अंदर घुस जाऊंगा गाइस। तो गाइस मैं इसके अंदर आ चुका हूँ। Where this? उस साइड में घास था गाइस, जंगल था, और इस साइड में पानी है। दोनों तरफ मरने वाला जगह है गाइस। अगर यहाँ पर गिरे तो पानी में घुसेंगे, और वहाँ पर गिरे तो घास में घुस जाएंगे। अब ऑफ करता हूँ गाइस, अब मैं रोड के उस पर जाऊँगा, रोड को बनाऊंगा गाइस। ये मेरा भैया है गाइस, दोनों। घास देख सकते हैं, पूरे पेड़ है।
अगर बारिश हो जाए गाइस तो यहाँ पर हम लोग रुक सकते हैं। यहाँ पर रुक सकते हैं गाइस अगर बारिश हो जाएगी तो। वाह गाइस, आपको मैं वाह गाइस, बारिश होने पे सभी टूरिस्ट यहीं पर रुक सकता है गाइस। तो मैं अंदर जा रहा हूँ। अभी बारिश नहीं हो रहा है बट मैं दिखाने के लिए जा रहा हूँ फोटो से कुछ। ये फोटो मत खिलाती नहीं तो बढ़िया गाइस। और ये है टूरिस्ट के लिए। यहाँ पर थोड़ा टूटा है, आई डोंट नो टूटा है तो मुझे इससे लगा देना पड़ेगा। किसी एक ये दोनों टूट चुका है गाइस। अब मैं बाहर से दिखाता हूँ कैसा है, देख सकते हैं गाइस। अब मैं इधर जाऊंगा, ये भी दिखा दूंगा इस। पहली बात तो ये है बहुत ऊंचा है गाइस ये भी। और इस पाइप से आई थिंक गाइस अंदर पानी है, अंदर कुछ है, गुफा है तो वहां से पानी इस तरफ आता है। देख सकते हैं गाइस कितना ऊंचा है। मैं आपको